Hello guys, you all are watching Seva Learning. You all can also visit us on www.sevalearning.in. So today I'm going to tell about the veterinary or AIPVT 2019, how to do the counseling, where you have to do the registration, what are the colleges in AIPVT, what is 15% quota, what is 85% quota, what are the important dates, when you can do the registrations, what are the eligibility, what is the category cutoff for the SC, ST, OBC, General, UR, PH, ETC, okay? And from where you can do the registration, what are the registration fees, when the date will come, okay? List of the colleges in AIPVT and what is the category cutoff ETC, okay? So let's see from the starting. AIPVT 2019, okay? All the admissions across India, except some state like Tamil Nadu ETC, all the admissions will happen through the NEET only, NEET rank and NEET marks, okay? So let's see the name of the admissions. As you all know, the AIPVT admissions committee is Veterinary Council of India. Admission criteria 15% for the All India quota seats. All government colleges will be there, okay? Courses offer is BVC and AS. The number of seats offer is 449 and total government universities is 42 or 41. Okay. So duration of courses, as you all know, is same 5.5 years. The criteria for admissions for the BVSC and AS courses offered by the government veterinary college is mentioned. Okay. So this is the 15% quota. This is handled by the VCI. So you have to do the registration as per date from the aipvt.vci.nic.in, that is Veterinary Council of India, VCI Council 2019. It will come the soon in the month of August, okay? And the other things is that NEET exam date, as you all know, declaration is maybe the date change. But the AIPVT counseling round one start from the second week of August. This is the approximate date. I can't be sure, but most probably the date will be same second week of August. Last day to register, third week of August. Last date of filling and locking, third week of August. Okay, seat allotment process, last week of August. And announcement of result, it is last of August, okay? Reporting to the college first week of September, second round of AIPVT counseling, the mostly in the September only. Okay, eligibility criteria, you can read from here what are the eligibility criteria. Okay, only the students from Jammu and Kashmir is not eligible for the All India quota, remain all the students eligible. Okay, and other qualifications you can see here, the same as NEET. And everything will be handled through the NEET exams. Other things you can read from here. I can't read this everything. Okay. The fees you have to pay, it is approximately 1000. You can make either you can pay through the bank, okay, with IFSC code ETC, or you can do the NEFT or RTGS, okay. For general or OBC, 1000, SCST, the registration application fees is 5000, OCI and PIO is 1000, okay. AIPVT counseling 2019, आपको जितने भी आपकी details रहेंगी, वो same जैसे MCI की counseling होती है, MCC की, same way में आपको सारे process VCI से करने हैं, but in the month of August, okay. रिमेनिंग थिंग जो भी आपके नॉर्मल प्रोसीजर होते हैं, जैसे नीट के रोल नंबर होते हैं, फोटोज होते हैं, रिक्वायर्ड डॉक्यूमेंट्स होते हैं, वो सब आपको फिलअप करने हैं, ओके? डॉक्यूमेंट्स जो रिक्वायर्ड हैं एट द टाइम ऑफ एडमिशंस और काउंसलिंग, एआईपीवीटी काउंसलिंग रजिस्ट्रेशन कन्फर्मेशन पेज, नीट एडमिट कार्ड, नीट रैंक कार्ड, 10+12 क्लास 12 सर्टिफिकेट, प्रोविजनल सर्टिफिकेट, कैरेक्टर सर्टिफिकेट, पासपोर्ट साइज फोटो ETC, ओके? सो इस वीडियो में आपको AIPVT के बारे में पूरी डिटेल्स दे दी जाएगी. हमें बहुत सारे कॉल्स आते हैं कि क्या कट ऑफ है, कितना है.
सो प्लीज आप वीडियो के थ्रू जाया करिए, एटलीस्ट वॉच द वीडियो टिल लास्ट। सो आप लोग वीडियो तो देखते नहीं है, थोड़ा सा देखेंगे फिर छोड़ देते हैं। वीडियो पूरा देखेंगे तो आपको कंप्लीट इन्फॉर्मेशन उसमें मिल जाती है। 80 कैंडिडेट्स 15% रिजर्व, ST 7.5% सीट्स आर रिजर्व, OBC NCLT 27% रिजर्व, PH कैंडिडेट 5% रिजर्व। AIPVT colleges across India under all India quota 15% and 85% quota. These are the colleges will, it is approximately 42 colleges or 41, okay. These are the colleges will, which comes under the 15% quota, and the name is Faculty of Veterinary Science Kanapara, Guwahati College of Veterinary Science Tirupati, affiliated NT Ramarao College of Veterinary Science and College of Veterinary Science Porudur, and College of Veterinary Science Animal Husbandry Post Office Number 6 Drug, the College of Veterinary Science Animal Husbandry Anand. There's a lot of colleges you can see, you can read what are the places where it is, okay. I can't read all this. Some of the private college like Aravali Veterinary College, Sikar, Rajasthan, this is also under the 15% quota. This is also the private college Mahatma Jyotiba Phule College of Veterinary Science and Animal Sciences, Chumu, Rajasthan, okay. So these all things you can go through the colleges, Uttar Pradesh, the College of Veterinary Science Animal Husbandry, Mathura, Uttar Pradesh, okay. So let's see the what are the fee structure. The fee structure for the government college is 10k to 15k per year, okay. अगर आप गवर्नमेंट कॉलेज चूज करते हैं तो आपकी फीस 10,000 से लेके 50,000 के बीच में पर ईयर रहेगी। फीस स्ट्रक्चर ऑफ द प्राइवेट ऑल इंडिया कोटा जो होगा वो 3 से 4 लाख तक होगी, और फीस स्ट्रक्चर ऑफ 85% कोटा जो होगी वो दो से 3.5 लाख पर ईयर होगा, ओके। टॉप 10 अगर वेटनरी कॉलेज की बात करें तो इंडियन वेटनरी रिसर्च इंस्टीट्यूट है, गोविंद बाला पंत यूनिवर्सिटी एग्रीकल्चर एंड टेक्नोलॉजी, ये भी अच्छा है, वेटनरी कॉलेज एंड रिसर्च इंस्टीट्यूट है, द कॉलेज ऑफ वेटनरी एनिमल साइंस एंड बिरसा एग्रीकल्चर यूनिवर्सिटी जो रांची में है, राजस्थान यूनिवर्सिटी ऑफ वेटनरी एंड एनिमल साइंस, उड़ीसा यूनिवर्सिटी ऑफ एग्रीकल्चर एंड टेक्नोलॉजी, द कॉलेज ऑफ वेटनरी एनिमल साइंस, नेशनल रिसर्च सेंटर मित्रम, एंड सरदार वल्लभ भाई पटेल यूनिवर्सिटी ऑफ एग्रीकल्चर एंड टेक्नोलॉजी, केरला वेटनरी एनिमल सेंट्री, दीज आर द टॉप 10 कॉलेजेस ऑफ वेटनरी, ओके। फीस स्ट्रक्चर आपको बता दी है, सारे कॉलेज बता दी गई है आपको, ठीक है। फी स्ट्रक्चर थोड़ा सा आप लोग, इस कॉलेज की फीस स्ट्रक्चर बहुत ज़्यादा नहीं है, जो गवर्नमेंट है वो 10 to 15 के हैं, जो प्राइवेट है उसका बता दिया गया, जो 85% कोटा के अंदर आएगा उसका फीस 2 से 3 लाख या 1.5 लाख भी हो सकती है, ओके। रिमेनिंग थिंग्स, आपको रजिस्ट्रेशन कहाँ करना है वो डेट आपको बताया गया है कि 2nd week of August में रजिस्ट्रेशन से स्टार्ट हो जाएगा। आप यहाँ से सीट मैट्रिक्स जो भी है राउंड 1 राउंड 2 की चेक कर सकते हैं। VCI की जो ऑफिशियल वेबसाइट है वहीं से ऑफिशियल इंफॉर्मेशन लीजिए, थर्ड पार्टी पे थोड़ा कम बिलीव करिए, ओके। वी आर ऑल्सो द थर्ड पार्टी ओनली, एंड वी ऑल्सो यूज टू गिव द इंफॉर्मेशन फ्रॉम द ऑफिशियल वेबसाइट ओनली। सो इफ यू हैव द टाइम देन विजिट द ऑफिशियल वेबसाइट एटलीस्ट ट्वाइस इन अ वीक, ओके। रिमेनिंग थिंग्स, अगर आप डिटेल जानना चाहते हैं कि कौन से कॉलेजेस है, कहाँ पे है, तो ये आपको AIPVT की जो वेबसाइट है ऑफिशियल वहां से मिल जाएगी, नहीं तो आप यहां से देख सकते हैं कौन कौन से कॉलेजेस हैं, ऑफिसेज हैं, उनके फोन नंबर्स क्या हैं, ठीक है। ये सारी चीजें आप यहां से देख सकते हैं कि ये कॉलेजेस हैं, ये लोकेशंस हैं, ठीक है। दूसरी बात यह है कि अगर हम इसकी बात करें क्या कट ऑफ होती है, तो अगर हम कैटेगरी वाइज कट ऑफ चेक करते हैं तो जो 2018 का था उसके बेसिस पे ओबीसी के लिए जो लास्ट रैंक था वो 33997 था, मार्क्स 471 था, तो ओबीसी के लिए इस साल तकरीबन 475 या 480 कट ऑफ जाएगी ऑल इंडिया कोटा 15% से, ठीक है। और अगर हम URPH वगैरह की बात करें तो URPH में जो लास्ट रैंक था ये 6,40,000 के आसपास था, मार्क्स 177 था। अगर हम SC कैटेगरी की बात करें कैटेगरी वाइज फॉर द 18, तो ये आपका 1 लाख के आसपास था, 1,09,548 मार्क्स था, 363 ST कैटेगरी। सो SC के जितने भी लोगों के मार्क्स हैं लाइक 360, 363, 373, सो दे आर इन सेफ जोन, इफ दे वांट टू जॉइन वेटनरी कॉलेज दे कैन गेट द इजली, ओके। द कैटेगरी वाइज कट ऑफ फॉर द 18 SC कैटेगरी इट इज अप्रोक्सीमेटली 1,05,835, ओके। ये आपका लास्ट रैंक था, मार्क्स था 366, ओके। SC कैटेगरी के दिस इज ऑल इंडिया कोटा 15%। एक्सपेक्टेड कट ऑफ फॉर द 15% ऑल इंडिया कोटा UR के लिए माने तो 480 मार्क्स था। UR के लिए सीट ज्यादा है, OBC के लिए सीट बहुत कम है, SC के लिए
जो मार्क्स है ये मार्क्स आपको डिफाइन किया गया है और सेम मार्क्स आपका यही एटीन के लिए कट ऑफ भी जाएगा। मे बी एक दो नंबर का गैप करें बट अप्रोक्स इट विल बी सेम। ओके द कैटेगरी वाइज कट ऑफ लास्ट रैंक जो हुआ है वो 33,828 था लास्ट ईयर 18 में, मार्क्स था 471 और इस बार ये 475 के आसपास जाएगा। ओके अदर थिंग्स, अगर सीट मैट्रिक्स 15% की बात करें तो यूआर के लिए 328 है, ओबीसी के लिए 3 है, एससी के लिए 64 है, एसटी के लिए 32 है, यूआर पीएच के लिए 18 है, एससी पीएच के लिए 3 है, एसटी पीएच के लिए 1 है। टोटल सीट जो है 449 है अक्रॉस इंडिया फॉर द 15% कोटा। ओके और स्टेट के बारे में आपको फिर बताई जाएगी कि 85% कोटा में कितनी सीटें हैं, कहाँ कहाँ हैं। ठीक है, दूसरी बात आती है एक्सपेक्टेड कट ऑफ फॉर द 15% ऑल इंडिया कोटा, यू आर पी एच के लिए 180 है, एस सी पी एच के लिए 125, एस टी पी एच के लिए 1। ऑल इज सैटिस्फैक्ट्री इंफॉर्मेशन फॉर यू ऑल फॉर द वेटनरी एंड वी विल ऑल्सो अपडेट यू अबाउट द स्टेट 85% कोटा एंड नंबर ऑफ सीट्स इन स्टेट काउंसलिंग। ओके सो थैंक यू फॉर वॉचिंग, हैव नाइस डे, कीप इंजॉइंग एंड कीप लाफिंग, बाय। Thank you.